नोट कर दिया आप लोगों ने? यस सर। तो जो हमारा आज का टॉपिक है वो है सब्जेक्ट वर्ब एंड रिमेनिंग, ठीक है? यस सर। क्लियर है सबको? यस सर। देखो सब्जेक्ट क्या है, वर्ब क्या है और उसको कैसे अर्ली करवाना है। ये जो जैसे ये हमारे पास यहाँ वर्ड लिखा हुआ मैंने दी, तो दी जो है ये क्या है? दिस इज सब्जेक्ट। Is it clear? Yes, sir. This is subject. And when we talk about these words, so these are helping verbs. These are helping verbs. And this verb is main verb. Okay. Yes, sir. Actually, what we have? We have three kinds of verb. We have present. We have present. We have past. And we have future. No, past participle. Past participle. Okay, if we say go is the first form of verb, this present tense is also known as V1, past form is also known as V2, it is also known as V3. Okay, yes sir. This is V1, this is V2, this is V3. Suppose go is V1, then went is what? V2. And what will be the third form? Gone. Very good. In the similar manner, if we say drive is the first form. Yes, sir. What will be the second form? Drove. Yes. Who says this? Yes. So the second form is drove. What will be the third form? Driven. Okay. Very good. The third form is driven. Very rightly says. Third form is. Now the third is break. What will be the second form? Second form. Anyone raise your hand? What will be the second form of break? Bro. Yes. What's your name? Tanya. Yes, Sanya. It's broke. And what will be the third form? Broken. Very good. Okay. So we have three forms of verb, V1, V2 and V3. In a similar manner, when we say subject, verb, agreement, जब हम बात करते हैं subject और verb को agree करवाने की, तो आपको पता होना चाहिए कि किसके साथ कौन सा verb लगेगा। You need to understand here that with which subject we use which form of verb. Is it clear? Yes sir. अब हम बात करते हैं he की, तो I have written over here. If there is he, so we will make the use of he is. Why? Because he is third person singular. क्या है he? Third person singular. Singular का मतलब होता है सिंगल चीज है। जब भी दुनिया में कोई सिंगल चीज होगी तो आपने उसके साथ is लगाना है। Okay? Yes sir. जब एक से ज्यादा चीजें हो जाती है फिर हम are का यूज करते हैं, ठीक है? अगर हमारे पास if we have a he, if we have a she, if we have a it, if we have a name, if we have a singular nouns, so we will make the use of is. And if we have you, if we have they, we, if we have they and plural noun, we make the use of are. Okay? Yes, sir. But remember one thing that is very, very important. What is that? When I say singular noun, you know, here I written a word, singular as nouns. What does this mean? It means singular noun. Singular noun kya hota hai? Suppose this is what? This is a bottle. Okay. It is singular. Yes. Huh? If I have two bottles, then it is plural. Yes. Or a bag. Suppose this is a bag. So it is singular. Yes, sir. But if I see there are so many bags in your class, तो ये क्या बन जाएगा? प्लूरल। ये बन जाएगा प्लूरल। प्लूरल मींस मोर देन वन एंड सिंगुलर मींस ओनली वन। ओके? यस सर। तो जब हमारे पास कोई सिंगल चीज होगी तो तब हम इज लगाएंगे और जब सिंगल से ज्यादा हो जाएंगी तो तब हम आर लगाएंगे। ओके? यस सर। क्लियर है सबको? यस सर। तो मैंने आपको बता दिया ही शी इट नेम। अब देखो नेम, मेरा नाम मोहिंदर सर है, आपका नाम क्या है? शिवांश है। आपका नाम क्या है? अर्चना। आपका नाम क्या है? एक ही नाम है ना, वन सिंगल पर्सन है, सिंगल नेम है ना, सबका एक ही नाम है, इसका मतलब आप भी सिंगल हुए।
Yes, तो अगर किसी का नाम होगा जैसे मैंने यहाँ राम लिखा है तो राम इज सिंगल, yes, है ना। अगर राम और शाम आ जाए जैसे तो दिखाया मैंने अनिल एंड सोहन, तो दो हो गए ना, yes, तो एक से ज्यादा हो गए, yes, जब एक से ज्यादा कोई चीज हो जाएगी तो इट इज कॉल्ड प्लूरल, yes, है। जब एक होगी व्हेन देयर इज अ सिंगल देन यू कैन से इट इज सिंगुलर, व्हेन इट इज मोर देन वन देन इट इज प्लूरल। इज इट क्लियर? नो स्टूडेंट्स, हम क्या करेंगे, हम इनको फिल करेंगे अकॉर्डिंग टू दैट। तो ही सिंगल है, किसके लिए लिखा जाता है ही, किसके लिए हम लिखते हैं, लड़के के लिए, वेरी गुड, बहुत अच्छी लड़की है ही, हम लड़के के लिए लिखते हैं, तो लड़का एक होगा तो ही लिखेंगे, इसके साथ हम लगाएंगे इज, तो इट विल बी आंसर इज। ओके, इन द सेकंड सेंटेंस व्हाट विल बी द आंसर अगेन इज, she किसके लिए यूज होता है, लड़की के लिए, यस। देन दे किसके लिए लगाते हैं, ज़्यादा के लिए, वेरी गुड, श्वांसन से ही कहा, ये हम लगाते हैं ज़्यादा के लिए, जैसे एक होगा तो he, she, एक से ज़्यादा हो जाएंगे, जैसे आप लोग इधर सारे बैठो, तो हम यूज़ करेंगे दे, जैसे मान लो मैं ऐसे बोलूँ वहाँ पर सब लड़के खेल रहे हैं, तो मैं कहूँगा they are playing, है ना, तो yes, तो यहाँ पे आएगा they are, in the similar manner we, तो we के साथ क्या लगाएंगे, again are, जैसे मैं एक हूँ तो मैं ही सुनाऊंगा, लेकिन हम सारे हम आ गया, हम सब बहुत है लार्ज ह्यूमैनिटी, तो हम क्या लगाएंगे यहाँ पे भी आर। आप देखो यहाँ पे क्या है, प्लांट नहीं है, प्लांट इट मींस मोर देन वन, जब एक से ज्यादा होगा तब आर, वेरी गुड, तो यहाँ पे हम लगाएंगे आर। इन द सिमिलर मैनर दिस प्लांट सिंगल है, वन थिंग, तो क्या आएगा इस, अगेन नाम, नाम क्या है, एक है, क्या आएगा इस। नाउ कम टू दिस साइड, और अनिल एंड सोहन, अनिल एंड सोहन, तो अनिल एंड सोहन क्या है आर, बिकॉज दे आर बोथ है, टू है। इट किसके लिए लगाते हैं, इंसान के लिए कभी इट लगाते हैं, रिमेंबर वन थिंग वी नेवर यूज इट फॉर ह्यूमन बीइंग, ठीक है। हम इसको किसके लिए यूज कर सकते हैं, एनिमल्स के लिए, प्लांट्स के लिए, किसके लिए यूज कर सकते हैं, रादर देन ह्यूमन बीइंग, ह्यूमन बीइंग के नहीं, तो इसमें क्या आएगा इज, देन वी हैव यू, तो यू के साथ क्या आएगा आर, यू के साथ हमेशा आर आएगा, चाहे कोई सिंगल हो या डबल हो, है ना, एक चीज होगी यू, अगर उसके लिए हम यूज कर रहे हैं तो आर लगाएंगे, इस तरह होगा तब भी हम आर लगाएंगे। ओके, यस सर, तो इन दिस वे वी हैव कंप्लीटेड, हमने किसका यूज देखा, अभी हमने यूज किसका किया, हमने इज का एम नहीं किया हमने ना, आर इज और आर हमने भी किया, अब इसके बाद हम क्या करेंगे। ओके, तो यू जस्ट नो डाउट इट।